भाई साहब ये मुश्किल है, ये मुश्किल है, ये मुश्किल है, ये मुश्किल है, ये मुश्किल है। ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ निकल गए। गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं निकला हूँ हिमाचल के लिए। सुबह के बज रहे हैं 8:30 और धुंध हो रही है, ठंड तो है ही है। लेट्स सी अब रास्ते में क्या क्या, कितनी धुंध मिलती है, क्या मिलता है। अभी पहले डलवाएंगे हम पेट्रोल, चल के टैंक फुल कराएंगे, देन निकलते हैं फिर आगे के लिए। सो मैंने अब टैंक फुल करा लिया है। सो यहाँ से अब हम पकड़ेंगे ईस्टर्न पेरिफेरल हाईवे और सीधा निकलेंगे सोनीपत। सो मैं अभी एंटर कर रहा हूँ ईस्टर्न पेरिफेरल हाईवे पे। बहुत प्यारा हाईवे है, बट धुंध बहुत ज़्यादा हो रही है यार। लेट्स सी। सबसे बेस्ट चीज़ लगती है बाइक पे जाने में, आपको टोल प्लाजा पे टोल नहीं देना पड़ता और वेट नहीं करना पड़ता लाइन में खड़े होने का। कुंडली, बुलंदशहर, फाइनली मेरा जो 120 किलोमीटर का डेस्टिनेशन था जो इस ईस्टर्न पेरिफेरल हाईवे पे, वो कंप्लीट होने वाला है। पूरे रास्ते में फॉग ही फॉग है, पूरे रास्ते में। यस, इस रास्ते में प्लस पॉइंट ये है कि पूरे रास्ते आपको ना तो ट्रैफिक मिलेगा, कोई रेड लाइट नहीं मिलेगी। बस आपको बाइक पे बैठना है, गियर डालना है और निकलना है। सबसे माइनस पॉइंट, नेगेटिव पॉइंट इस रास्ते का ये है कि पूरा सुनसान रास्ता है ये। आपको कोई ढाबा, कोई पेट्रोल पंप, कुछ नहीं मिलता इस रास्ते में। इनकेस अगर कोई इमरजेंसी हो जाए या कुछ हो जाए, सो यू हैव टू वेट। लोग पता नहीं बीच हाईवे पे गाड़ियां घुमाते हैं अपनी, समझ नहीं आता क्यों। लग रहा है आगे ट्रैफिक जाम है। लेट्स सी क्या है क्या नहीं। सारे वापिस आ रहे हैं, कुछ तो हुआ है। ओह माय गॉड, आगे रास्ता बंद है। क्यों बंद है ये नहीं पता। लेट्स सी। वापिस आ रहे हैं लोग, चेक करते हैं यहाँ पे क्या हुआ है।
आगे रास्ता बंद है क्या? बंद है जी बिल्कुल। क्यों? है? किस चक्कर में? कल 26 जनवरी ना, किसानों की रैली वैली के चक्कर में सब बंद कर रखा है। तो आगे निकल नहीं पाएंगे अब किसी तरफ से भी नहीं? देख लो, निकल जाओ तो आपको बाइक पे हो। क्या रास्ते जाम किए हुए हैं इन लोगों ने? हाँ, बाइक वाली साइड निकल जाए। चलो ठीक है सर, थैंक यू। सो कल है किसान रैली 26 जनवरी के चक्कर में। सो देखते हैं रास्ता खुला हुआ मिलता है नहीं मिलता है यार। राइट साइड में मुड़ना है, राइट साइड में आगे कट आएगा। बल्ले बल्ले बन गई रोटी भाजी। ओए होए, ये कैसे निकलेगा? निकल गया हमारा शेर। ओए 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 भाई साहब, ये मुश्किल है, ये मुश्किल है, ये मुश्किल है, ये मुश्किल है, ये मुश्किल है। ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ निकल गए बेटा, साइड में हो जाओ। तो मैं क्रॉस कर रहा हूँ ईस्टर्न पेरिफेर हाईवे का टोल, और अब हम करीब यहाँ से 1 से 2 किलोमीटर और हाईवे आ जाएगा, जो कि दिल्ली से अम्बाला के लिए निकलता है। उस हाईवे पे एटलीस्ट ये है, यू विल गेट ढाबास, ट्रैफिक मिल जाता है आपको, और प्लस बोरियत नहीं होती उस हाईवे पे ड्राइव करने में।
भाई निकलनी जगह हैगी है? बांदा किधरों निकली है फिर? आगे बांदा है भाजी पूरा रास्ता लंघदा ना। चलो भाजी लंघ जाएगा मोटरसाइकिल? नहीं लंघेगा? किधरों जाइए यार हुण फिर? तो फाइनली मुझे यहाँ से जाना पड़ रहा है वापस, बिकॉज आगे रास्ता नहीं है निकलने का बिल्कुल भी। आई गेस देखते हैं यहाँ से कैसे निकलना है अब। तो ये पुलिस वाले जा रहे हैं, इनसे पूछते हैं। सर कहाँ से निकल सकते हैं अम्बाला के लिए? अम्बाला के लिए कहाँ से निकले? हाँ उस वाले रास्ते से नीचे को। सर अम्बाला के लिए कहाँ से निकले? हाँ हाँ वो सामने। हाँ हाँ उधर से निकल जाएगी। चलो जी शुक्रिया जी। मुझे जाना पड़ेगा अब उस वाले रास्ते से कुछ उल्टा जाके। यहाँ से हम जा रहे हैं उल्टी तरफ से, अपोजिट साइड रोड से, बिकॉज अम्बाला के लिए अब यहाँ से एक रास्ता पकड़ना पड़ेगा। पूरे रास्ते जाम है यार, क्या कर सकते हैं। अच्छा हुआ मैं गाड़ी से नहीं आया। यहाँ से भी बंद किया हुआ है, बट लेट्स सी क्या ऑप्शंस हैं। रास्ता तो पकड़ लिया है, अब कहाँ मिलेगा ये जाके ये नहीं पता। तो मैं रास्ते में रुका था वॉशरूम यूज़ करने के लिए। मुझे 2 राइडर्स और मिल गए यहाँ पे। चंडीगढ़ तक हम साथ में ही हैं। मैं पहुंचा हूँ अभी करनाल से करीब 1.5 से 2 घंटे का रास्ता है अम्बाला का, टेंटेटिवली अगर मान के चले तो। अभी बज रहे हैं 12, तो 2 बजे के करीब अम्बाला पहुंच जाऊंगा मैं। ये देखिए एक भाई साहब
मैं पहुंचा हूँ अभी अम्बाला। यहाँ से दो रास्ते निकलते हैं, एक जाता है चंडीगढ़ के लिए और एक जाता है लुधियाना, अमृतसर, जम्मू। मैं चंडीगढ़ नहीं जा रहा हूँ, यहाँ से मैं लूँगा राइट लेके मुझे बेसिकली जाना तो चंडीगढ़ वाले रास्ते से ही है, बट मैं ट्रैफिक को अवॉइड करने के चक्कर में मैं लुधियाना वाले रास्ते पे लूँगा और वहाँ से आगे से राइट टर्न लेके, बेसिकली बाईपास बोल सकते हो आप इसको, जो कि खरड़ से होते हुए सीधा निकलेगा रोपड़ वाले रास्ते पे। यहाँ से जो दो राइडर मुझे मिले थे रास्ते में, इन लोगों को जाना है चंडीगढ़, तो ये ले रहे हैं यहाँ से लेफ्ट और मैं ले रहा हूँ यहाँ से राइट। तो अब यहाँ के थोड़ी दूर आगे जाने के बाद मैं करूँगा कुछ भोजन, बिकॉज लग रही है भूख अब। यहाँ से अब पंजाब का बॉर्डर शुरू होने वाला है आगे। सो अभी तक जितना भी ट्रैवल किया है सारा हरियाणा में था। यहाँ से ट्रैवल इस टाइम मैं हूँ खरड़। अगर खरड़ की बात करें तो यहाँ से ये बेसिकली चंडीगढ़ बाईपास बोल सकते हैं अगर आप दिल्ली से आ रहे हो और आपको आगे रोपड़ और या फिर हिमाचल के लिए अगर निकलना है, तो चंडीगढ़ से ना होते हुए बाईपास होके आप आ सकते हो, तो जिससे कि आपका थोड़ा सा टाइम भी सेव हो जाएगा और ट्रैफिक भी कम मिलेगा। और यहाँ से अगर हम बात करें तो मनाली के लिए भी यही रास्ता निकलता है आगे। तो यहाँ से अगर बात करें, ये सामने जो चौराहा आ रहा है, यहाँ से अगर हम राइट चले जाते हैं तो चंडीगढ़ आ जाता है और स्ट्रेट जाएंगे हम। मेरे को स्ट्रेट जाना है बेसिकली, यहाँ से निकलते हुए सीधा रोपड़ अनंतपुर साहब होते हुए। यहाँ से मनाली है 292 किलोमीटर्स, तो करीब 7 से 8 घंटे का रास्ता तो है यहाँ से भी। अब ये रास्ता काफ़ी अच्छा है टिल ऊना। उसके आगे थोड़ा सा रास्ते का काम चल रहा है अभी। रोपड़ भी बोल सकते हैं और रूपनगर भी बोलते हैं इसको। यहाँ से मनाली का जो रास्ता कटता है वो है करीब यहाँ से और 15 से 20 किलोमीटर आगे। यहाँ से दो रास्ते चले जाते हैं अगेन। अगर आपको जलंधर के लिए निकलना है या होशियारपुर के लिए निकलना है तो यहाँ से रास्ता निकल जाता है, और अगर आपको चिंतपुर्नी, ज्वालाजी, धर्मशाला, मनाली के लिए निकलना है तो आपको यहाँ से ये फ्लाईओवर चढ़ना पड़ेगा ऊपर, जो कि माता श्री छिन्नमस्तिका धाम चिंतपुर्नी।
जय माता दी, जय माता दी। So, अगर खाली होता है तो ये आपको ऊपर जाने के लिए अलाउ कर सकते हैं, बट डिपेंड करता है कितना ऊपर क्राउड है मंदिर में उसके अकॉर्डिंगली, बिकॉज ऊपर जो रास्ता है वो छोटा है थोड़ा और पार्किंग की जगह भी कम है। तो बाइक पार्क करने के बाद मैं निकला हूँ पैदल पैदल माता के मंदिर के लिए। यहाँ से है माता के मंदिर की एंट्रेंस। हेलो फ्रेंड्स, फाइनली मैं पहुंच रहा हूँ चिंतपूर्णी माता के मंदिर। मंदिर में एंट्रेंस से पहले आपको एक ऐसी स्लिप कटवानी पड़ेगी, इसके बिना एंट्रेंस नहीं मिलेगी मंदिर में। और जब एंट्रेंस पे आप पहुंचेंगे वहाँ पे आपको ये स्लिप देनी पड़ेगी वहाँ पे, उसके बाद ही आप माता के मंदिर के अंदर जा सकते हो। सो मैंने स्लिप नहीं कटवाई थी, मुझे नहीं पता था, बिकॉज़ आज तक जितनी बार भी आए हैं स्लिप कटवाने की नौबत नहीं आई है। मंदिर तक पहुंच गया था मैं, जो मेन एंट्रेंस है वहाँ से अब स्लिप कटवाने के लिए नीचे आया हूँ 1 किलोमीटर। अब जा रहे हैं दर्शन करने के लिए। आपको दिखाता हूँ, वो सामने मंदिर है, जो एक पेड़ दिख रहा होगा आपको और वाइट कलर का थोड़ा, वो माता का मंदिर है। जय माता दी। दीपक ध्यान करना, हाथ जोड़ के प्रसाद को थोड़ी
है।